तो दोस्तों क्या हालचाल है। उम्मीद करता हूँ सब मजे में होंगे। टेक ऋषि चैनल के इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज करने वाला हूँ मैं एक रिव्यू, एक बहुत ही कूल एंड बजट के अंदर आने वाले कीबोर्ड। तो बिना किसी देरी के बॉक्स को अनबॉक्स कर लेते हैं एंड देख लेते हैं इस बॉक्स के अंदर हमें क्या क्या मिलता है। तो दोस्तों ये है बॉक्स जो मुझे फ्लिपकार्ट से मिला है, यानी मैंने ऑर्डर करके मंगवाया है। तो जल्दी से बॉक्स की सील ओपन कर लेते हैं एंड देख लेते हैं इसके अंदर हमें क्या क्या मिलता है। दोस्तों इसकी पैकिंग काफी अच्छी है, कार्डबोर्ड पैकिंग में मुझे मिला है, तो इसे मैं जल्दी से ओपन कर देता हूँ। तो इस कार्डबोर्ड बॉक्स के अंदर हमें एक और बॉक्स मिल जाता है जिसमें हमारा कूल एंड डैशिंग कीबोर्ड है। तो इस बॉक्स पे जो स्पेक्स हैं उन्हें भी जान लेते हैं। तो सबसे पहले हमें बॉक्स के ऊपर की तरफ इसकी ब्रांडिंग देखने के लिए मिल जाती है, MK8 Excite Neo कीबोर्ड। और नीचे की तरफ दिया गया है फिल रेजिस्टेंट डिजाइन, स्टाइलिश एंड मॉडर्न डिजाइन, स्पेशल शॉर्टकट कीज। और इसके पास में हमें कीबोर्ड का पिक्चर देखने में मिल जाता है। बॉक्स के नीचे की साइड भी सेम ब्रांडिंग दी हुई है। बॉक्स के चारों तरफ हमें सेम ही लिखा मिल जाता है, Excite Neo मल्टीमीडिया कीबोर्ड। और अगर बॉक्स के बेस की बात करें तो वहाँ हमें इसका MRP मिल जाता है जहाँ 549 लिखा है, बट मुझे फ्लिपकार्ट से ये जस्ट 440 का मिला है। और यहाँ ऊपर इसके कुछ फीचर्स भी दिए गए हैं। तो यहाँ इसके मल्टीमीडिया कीज के बारे में बताया गया है, यानी इसमें आपको अलग से म्यूट, कैलकुलेटर, माई PC, होम, ईमेल, प्ले, पॉज, प्रीवियस, नेक्स्ट, वॉल्यूम प्लस, वॉल्यूम माइनस के कीज मिल जाते हैं। तो चलिए अब बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। तो ये है हमारा MK8 Excite Neo कीबोर्ड। इस पैकिंग में हमें मिल जाता है और बॉक्स के अंदर कुछ खास नहीं है और ना ही इसका मैनुअल है। तो दोस्तों ये है MK8 Excite Neo का लेआउट। दिखने में सुंदर है, थोड़ा थोड़ा गेमिंग कीबोर्ड का फीलिंग हमें दे देता है। तो काफी बढ़िया एंड सॉफ्ट कीज इसमें हमें मिल जाते हैं एंड स्पेशली जिन कीज से हमें गेम्स में नेविगेशन करना होता है उन्हें ब्लू कलर अलग से दिया गया है। तो यहाँ ऊपर की तरफ हमें मल्टीमीडिया कीज मिलते हैं एंड इसमें हमें न्यूमेरिकल कीज पे रुपये का सिंबल भी मिल जाता है, जिसे हम कंट्रोल प्लस शिफ्ट दबा के एंड इसको साथ में प्रेस करके यूज कर सकते हैं। कीबोर्ड के पीछे की तरफ अगर देखें तो यहाँ हमें इसकी इलेक्ट्रिक यानी ये कितना वोल्ट्स यूज करता है वो भी दिया गया है। 5 वोल्ट्स 100 मिली एम्पेयर ये यूज करता है। इसी के साथ इसका सीरियल नंबर भी दिया गया है एंड ये भी मेंशन है कि ये मेड इन चाइना है। ऊपर की तरफ हमें इसके 2 स्टैंड भी मिल जाते हैं। जब आप इसे यूज करते हैं तो इसे एलिवेट भी कर सकते हैं एंड स्पिल रेजिस्टेंट बनाने के लिए इसमें काफी होल्स दिए गए हैं, यानी एक्सीडेंटली अगर इस पे थोड़ा बहुत पानी या कोई लिक्विड गिर जाता है तो इन होल से बाहर आ जाएगा। अगर इसकी USB केबल की बात करें, इसमें हमें 56 इंच यानी 1.4 मीटर की केबल देखने में मिल जाती है। गोल्ड प्लेटेड है और USB पे MK8 का लोगो भी देखने में मिल जाता है। यहाँ USB केबल ब्रेडेड तो नहीं है, नॉर्मल वायर है, बट इसकी फर्निशिंग ब्रेडेड वायर की तरह की गई है। वायर इसकी बिल्कुल सॉफ्ट भी नहीं है एंड हार्ड तो बिल्कुल नहीं है। तो अभी इसको अटैच कर लेते हैं अपने PC के साथ। सबसे पहले इसकी कीज का साउंड कैसा है वो मैं आपको सुना देता हूँ। अब इसके मल्टीमीडिया कीज भी मैं आपको चेक करवा देता हूँ। तो दोस्तों मेरे PC में Windows 11 Pro इंस्टॉल है, तो अभी चेक कर लेते हैं कि इसके मल्टीमीडिया कीज विंडोज़ के साथ काम करते भी हैं या नहीं।
फाइनल कंक्लूजन की बात करें तो ये कीबोर्ड आपको काफी लाइट वेट में देखने को मिल जाता है एंड इसमें आपको मल्टीमीडिया शॉर्टकट कीज भी देखने को मिल जाते हैं एंड सबसे बढ़िया बात इसका प्राइस जो कि काफी कम है। तो ये हैं इसके प्रोज एंड अगर कॉन्स की बात करें तो जिस प्राइस में हमें ये मिल जाता है उसके हिसाब से इसमें कोई भी बुराई नहीं, बट एक प्रॉब्लम लगी मुझे, इसके कीज थोड़े ढीले हैं एंड वो ऐसे दबाने से थोड़ा हिलते हैं। तो दोस्तों ये थे मेरे व्यूज M8 Excite Neo के बारे में। आपको ये कीबोर्ड कैसा लगा कमेंट्स में जरूर बताना। अगर आपको ये कीबोर्ड अच्छा लगा एंड आपको ये परचेज करना है तो हमेशा की तरह इसका बेस्ट बाय लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और दोस्तों अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगे एंड आपसे किसी काम आए तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना एंड साथ में लगे घंटी बटन को जरूर से प्रेस कर देना ताकि मेरे आने वाले हर वीडियो के इंस्टेंट नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।